सब्सक्राइब करें जॉब एंड बिजनेस आइडियाज़ को, जहां हम आपके लिए लेकर आते हैं वीकली जॉब अपडेट्स, वीकली करंट अफेयर अपडेट्स और नए नए बिजनेस आइडियाज़। आज से हम आपके लिए जीके के टॉपिक की एक नई सीरीज शुरू करने जा रहे हैं, जो कि रेलवे और एसएससी के एग्ज़ाम के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। इन सभी जीके के क्वेश्चनों से एसएससी और रेलवे की परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्नों की प्रबल संभावनाएँ हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। प्रश्न नंबर 1, भारत का सर्व प्राचीन धर्म ग्रंथ है? ए होत्र, बी पुराण, सी वेद, डी मत्स्य। सही उत्तर है ऑप्शन सी वेद। प्रश्न नंबर 2, सर्वप्रथम भारत नाम का जिक्र कहाँ पर मिला है? ऑप्शन है ए हाथी गुफा, बी प्रागो इतिहास काल, सी एशिया माइनर, डी पाषाण काल। सही उत्तर है ए हाथी गुफा। प्रश्न नंबर 3, सिंधु सभ्यता की मुख्य फसल क्या थी? ऑप्शन है ए गेहूं और जौ, बी चावल और दाल, सी केला, डी चना। सही उत्तर है ऑप्शन ए गेहूं और जौ। प्रश्न नंबर 4, गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था? ऑप्शन है ए लुम्बिनी, बी बिहार, सी खेलकेरा, डी कोई नहीं। सही उत्तर है ए लुम्बिनी। प्रश्न नंबर 5, सबसे पहले किस मुस्लिम ने भारत पर आक्रमण किया था? ऑप्शन है ए मोहम्मद गोरी, बी मोहम्मद बिन कासिम, सी गजनी, डी कुतुबुद्दीन ऐबक। सही उत्तर है ऑप्शन बी मोहम्मद बिन कासिम। मोहम्मद बिन कासिम ने 712 ईस्वी में सिंध के राजा दाहिर को हराकर उस पर विजय पाई थी। प्रश्न नंबर 6 है, कुतुब मीनार का निर्माण किस राजा ने पूरा कराया था? ए कुतुबुद्दीन ऐबक, बी आराम शाह, सी इल्तुमिश, डी रुकनुद्दीन फिरोज। सही उत्तर है ऑप्शन सी शाह इल्तुमिश। जबकि कुतुब मीनार के निर्माण का कार्य कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू कराया था, लेकिन अपनी अकाल मृत्यु हो जाने के कारण शाह इल्तुमिश ने कुतुब मीनार का निर्माण कार्य खत्म किया। प्रश्न नंबर 7, सेना को नगद वेतन देने वाला पहला शासक कौन था? ऑप्शन है ए अलाउद्दीन खिलजी, बी जलाउद्दीन खिलजी, सी रुकनुद्दीन खिलजी, डी अकबर। सही उत्तर है ऑप्शन ए अलाउद्दीन खिलजी। प्रश्न नंबर 8, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? ऑप्शन है 1526, बी 1527, सी 1528, डी 1529। सही उत्तर है ए 1526। 21 अप्रैल 1526 को इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में पानीपत की पहली लड़ाई हुई थी, जिसमें बाबर की जीत हुई थी। प्रश्न नंबर 9, जीटी रोड का निर्माण किस शासक ने कराया था? ऑप्शन है ए शेर शाह सूरी, बी अकबर, सी बाबर, डी आलम खान। सही उत्तर है ऑप्शन ए शेर शाह सूरी। प्रश्न नंबर 10, हल्दी घाटी का युद्ध किन दो शासकों के बीच में लड़ा गया था? ऑप्शन है ए अकबर और हेमू, बी अकबर और राणा सांगा, सी अकबर और मानसिंह, डी अकबर और महाराणा प्रताप। सही उत्तर है डी अकबर और महाराणा प्रताप। प्रश्न नंबर 11, प्लासी की लड़ाई कब लड़ी गई थी? ऑप्शन है ए 1764, बी 1757, सी 1747, डी 1756। सही उत्तर है बी 1757। प्रश्न 12 है, भारत के संविधान को अपने हाथों से किसने लिखा था? ये आपका होमवर्क है और आप नीचे कमेंट में इसका उत्तर हमें बता सकते हैं। प्रश्न नंबर 12, संविधान संशोधन का प्रावधान किस देश से लिया गया है? ऑप्शन है ए दक्षिण अफ्रीका, बी इंग्लैंड, सी अमेरिका, डी जापान। सही उत्तर है ऑप्शन ए दक्षिण अफ्रीका।
प्रश्न नंबर 13, दल बदल कानून का उल्लेख किस अनुसूची में किया गया है? ऑप्शन है ए 10, बी 9, सी 8, डी 7। सही उत्तर है ऑप्शन ए 10। प्रश्न नंबर 14, राष्ट्रपति वित्तीय आपात की घोषणा किस अनुच्छेद में करता है? ऑप्शन है ए 361, बी 360, सी 356, डी 352। सही उत्तर है ऑप्शन बी 360। प्रश्न नंबर 15, भारत की पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन थी? ऑप्शन है ए मीरा कुमार, बी राधाबाई, सी सोनम कुमारी, डी विनीता सिंह। सही उत्तर है ऑप्शन ए मीरा कुमार। प्रश्न नंबर 16, देश की पहली महिला आईएएस कौन थी? ऑप्शन है ए किरण बेदी, बी अन्ना जॉर्ज, सी महेंद्रमा सिंह, डी नौशेरा कुमारी। सही उत्तर है ऑप्शन बी अन्ना जॉर्ज। प्रश्न नंबर 17, ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली पहली महिला कौन थी? ऑप्शन है आशा पूर्ण देवी, बी आशा सिंह, सी आशा चौधरी, डी आशा कुमारी। सही उत्तर है ऑप्शन ए आशा पूर्ण देवी। प्रश्न नंबर 18, भारत की सबसे बड़ी झील कौन सी है? ऑप्शन है ए वूलर झील, बी डल झील, सी तल्ली ताल, डी मानसरोवर झील। सही उत्तर है ऑप्शन ए वूलर झील। प्रश्न नंबर 19, मुगल काल में आने वाला पहला अंग्रेज कौन था? ए हॉकिन, बी हॉकिंस, सी हॉकिन, डी हॉकिम। सही उत्तर है बी हॉकिंस। प्रश्न नंबर 20, भारत की सबसे लंबी नहर? आपके ऑप्शन है ए इंदिरा गांधी नहर, बी जवाहरलाल नेहरू नहर, सी राजीव गांधी नहर, डी गांधी नहर। सही उत्तर है ऑप्शन ए इंदिरा गांधी नहर।